रास्ते से जाते हुए डॉगी को एक बिल्ली का बच्चा मिलता है। वो उसे कीचड़ से उठाकर अपने घर लाता है और उसे साफ करने में लग जाता है। फिर वो उसके लिए कड़ाही में चिकन बनाने लगता है। खाना बनते ही वो बिल्ली के बच्चे को खिलाता है। डॉगी बच्चे के लिए एक ड्रेस सिलता है। बच्चा ड्रेस देखकर खुश हो जाता है और पहनने को कहता है। डॉगी उसे ड्रेस पहना देता है। फिर दोनों मिलकर घर में खेलते हैं, मस्ती करते हैं। कुछ दिनों में बच्चा बड़ा हो जाता है और सबको कहता है, सब्सक्राइब कर लो।